मॉर्निंग एवरीवन एंड वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। तो ये वीडियो है एक बजट बिल्ड का। तो प्रतीक भाई, हम लोग ने इसमें अभी क्या क्या कंपोनेंट्स यूज़ किए? क्विकली सर बता देता हूँ। दिस इज कोर i5-10400 जिसमें इंटीग्रेटेड ग्राफिक ऑन बोर्ड आपको प्रोसेसर के अंदर ही मिलना है। आपको ये प्रोसेसर यूज़ करा है जिसका कॉस्टिंग है 18,500 ऑल इंक्लूसिव। फिर हमने जो मदरबोर्ड यूज़ करा है दैट इज MSI का H410M Pro VH मदरबोर्ड है, जो 2 RAM स्लॉट के साथ बेसिक बोर्ड है आपका, जो 5,500 की कॉस्टिंग में आ जाता है। इसके बाद जो मेमोरीज यूज़ करी है दैट इज XPG का 8GB का 3200 MHz। नॉट रिक्वायर्ड बट ठीक है, फिर भी ये कस्टमर का रिक्वायरमेंट था, उसके लिए हमने यूज़ करा है। इसमें ये 16GB की रैम है टोटल, जिसकी एक रैम की कीमत 3100 हुई है, तो 6200 की 2 रैम्स हो गई आपकी। उसके बाद हम देखेंगे तो हमने पावर सप्लाई यूज़ करा है दैट इज कूलर मास्टर का 450 वाट AD+ ब्रॉन्ज पावर सप्लाई, जो 5 years वारंटी के साथ आता है। इसकी कॉस्टिंग आपको पड़ती है 2500। कैबिनेट आप देखेंगे तो हमने जेब्रोनिक्स का स्पिन यूज़ करा है दैट इज विद रेड LED। ये आपको कैबिनेट पड़ता है 1800 रुपये का। एंड द लास्ट स्टोरेज में कस्टमर ने NVMe SSD लिया है, ओनली 256 फॉर नाउ, क्योंकि इनका बजट का या बाद में अपग्रेड करना है उनको, तो ये SSD के साथ हम गए हैं। ये है 3450 की। ओके, तो टोटल प्राइस क्या जा रहा है पूरे सो बिल्ड टोटली मशीन का कॉस्टिंग है 37,800 ऑल इंक्लूसिव GST। ओके, मतलब i5 37,800 के अंदर पूरा PC बिल्ड हो रहा है। तो गाइस ये था पूरा वीडियो है। आपको वीडियो अच्छा लगता है, वीडियो अगर आपको अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय, टेक केयर एंड ऑल विशेस।